खंग ना होना भाई जी, खंग ना स्टार्ट करना फिर बंद नहीं करना। ये खंग का सिरप देते ना सदी साहब उसको। खंग का कल परसों रात में दिया ना, कफ किन सिरप पड़ा था मेरे पास, वो पिलाया फिर उसको। नहीं आसिफ अल कफ जिसका आप बता रहे थे वो आपने क्यों नहीं दिया? पर खोला ना मुंह आखा बंद नहीं, मैं सासा मैं आई पकड़ कर ना बीच सटी उस अल्लाह। फिर ठीक हो इस खंग? हां फिर थोड़ी देर 2 बारी खंग गया तो फिर ठीक हो गया। आप अपने बच्चे को एंटीबायोटिक नहीं देते हैं ना? एंटीबायोटिक से हमने अपने बच्चे को दूर रखा हुआ है, नुकसानदेह है। तो साहब हमने कभी अपने बच्चे को एंटीबायोटिक पर नहीं लगाया, आज तक नहीं पिया उसने। अच्छी बात है। सिर्फ खंग का सिरप? सिर्फ खंग का सिरप, पैरासीटामोल बुखार के लिए ओनली। पैरास्टामोल में कौन सा सिरप देते हैं इसको? पैरासीटामोल में हम ये फेब्रोल देते हैं। सस्ते वाला? सस्ते वाला नहीं है, इसकी वजह ये है ना, इसमें क्वांटिटी कम होती है। सिरप खोलने के बाद ना उसको महीने में के अंदर इस्तेमाल करना पड़ता है। घर में अगर बड़ी बोतल रख दो ना पानी डाल की, पड़ी रहेगी 2 साल क्या गुजर जाएंगे तो घर में वही पिला देंगे। अभी एक्सपायरी डेट लिखी हुई है, वो पिला देते हैं फिर।